ईद ए जुलूस श्री विसर्जनाच्या दोन दिवसानंतर सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ व ईद मिलाद जुलूस कमिटीचा ऐतिहासिक एकमुखी निर्णय अकोला महानगरातील गणेश मंडळांचे गत एकशे तीस वर्षांपासून सुयोग्य संचालन व व्यवस्थापन करणाऱ्या सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ व ईद ए मिलाद जुलूस कमिटीच्या पदाधिकाऱ्यांच्या समन्वय कमिटीच्या झालेल्या संयुक्त महत्त्वपूर्ण बैठकीत आगामी सतरा सप्टेंबर रोजी येत असणाऱ्या गणेशोत्सवाची श्री विसर्जन मिरवणूक आपल्या निर्धारित तिथीस दिनांक सतरा सप्टेंबर रोजी होणार असून याच्या पहिल्या दिवशी म्हणजे गणेशोत्सवाच्या नवव्या दिनी सोळा सप्टेंबरला येत असणाऱ्या ईद मिलानुदुबीचा जुलूस हा दोन दिवसानंतर दिनांक एकोणीस सप्टेंबर रोजी आपल्या पारंपरिक मार्गाने निघणार असल्याची घोषणा सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ तथा ईद ए मिला जुलूस कमिटीच्या वतीने सहा सप्टेंबर रोजी दुपारी पाच वाजता ग्रीनलँड कॉटेज येथे झालेल्या पत्रकार परिषदेत करण्यात आली यंदा अनंत चतुर्दशी दिनांक सतरा सप्टेंबरच्या पहिल्या दिनी मुस्लिम बांधवांचा पवित्र ईद हा सण येत असल्यामुळे दोन्ही समाजाच्या वतीने समाजात सामंजस्य शांती व सौहार्दता निर्माण होऊन हिंदू मुस्लिमांचे हे दोन्ही सण आनंदाने पार पाडता यावेत यासाठी सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळाचे अध्यक्ष अॅडव्होकेट सिंग मोहता महासचिव सिद्धार्थ शर्मा ईद ए मिलात जुलूस कमिटीचे अध्यक्ष हाजी मुदाम व कच्छी समाज व कच्छी मस्जिदचे अध्यक्ष जावेद जाकरिया आदींनी संयुक्त बैठक घेऊन या बैठकीत हा निर्णय घेण्यात आला असल्याचे यावेळी सांगण्यात आले या निर्णयाला जिल्ह्यातील सर्व उलेमा व मौलवींनी पाठिंबा दर्शविला आहे या निर्णयाची घोषणा शुक्रवारी स्थानीय ग्रीनलँड कॉटेज येथे संपन्न झालेल्या पत्रकार परिषदेत करण्यात आली ईद उल नबी का जुलूस जो है वो दो दिन बाद में निकलेगा पिछले साल बहुत अच्छा लोगों लोगों ने ने सराहा दिया इस वर्ष भी वही भावना वही मुश्किल जो है वो तो पैदा हो गई है कि सत्रह सितंबर को गणेश विसर्जन को मेरवणक निकलने वाली है गणपति बापा को विदाई है और सोलह सितंबर को जो है ईद उल नबी का जुलूस जो है वो निकलने वाला है दोनों के रास्ते एक होने से फिर कोई किसी प्रकार का कोई टकराव ना हो दोनों समाज अपने त्यौहार जो है बहुत हर्ष उल्लास के साथ मनावे ये सोचकर हम लोगों ने आज निर्णय लिया कि गणेश विसर्जन की मिरवनूक उनके तय दिन निकलेंगी लेकिन ईद उल नबी साहब का जुलूस जो है वो उन्नीस सितम्बर को निकलेगा और दोनों समाज अपने अपने जो जुलूस निकालेंगे बहुत ताकत से और उसका एक में स्वागत जो है गुलकोशी जो है वो उस दिन करेंगे आज पत्रकार परिषद के अंदर मुफ्ती साहब अकोला गुलाम मुस्तफ़ा साहब आल रसूल सैयद जकी मिया साहब के हुक्म से मैं ये बता रहा हूँ कि हमारे को गणेश मंडल की तरफ से एक लेटर आया था वो इन लोगों के सामने रखे हमने नगर सेवकों के आलिमों के इनमें ये इन्होंने नक्की किए कि उन्नीस तारीख के दिन जुलूस निकाला जाए लेकिन सोलह तारीख के दिन मस्जिदों में घरों में जैसे फातिया होती है अपने अपने घरों पे फातिया करेंगे मस्जिदों में फातिया करेंगे 16 तारीख को और उन्नीस तारीख को जुलूस निकाला जाएगा बड़ा अमान और शांति से दोनों भाईचारे के उससे गणेश मंडल में भी शामिल रहेंगे ईद मिलाद में जुलूस में भी शामिल रहेंगे क्या कहना चाहेंगे जो आपको पहल की हिंदू समाज ने तो बहुत अच्छी बात है ये तो हमारी चलेंगी और आगे चल के आगे की नस्ल के वास्ते तो बहुत अच्छा हो गया ये कि इसका कोई झंझट ही नहीं रहना है अभी बारह साल के बाद आएगा कभी तो ये जो हमारा है अभी का ये रिकॉर्ड वहाँ कायम रहेगा इसके मुताबिक आने वाली नस्ल भी रहेगी हम जिंदा है नहीं है एक रिकॉर्ड तो अकोला के लिए एक हिंदू मुस्लिम समाज का एक एकता का भाईचारे का एक संदेश तो मिल गया सबको